कलबासी में है ना स्लीपर पहन कर आया. So now we can't go out. Go through like Unless someone Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, जो भी बोलो है ना संतोष इमीडिएटली won't stop for traffic इसलिए आप लोग light. एक चीज बोलना And I हेलो एवरीवन Hi. और हाय प्रॉपर्ली हाय Hi. हाँ हमें और सायरा Saira. कैसे हैं आप सब लोग. आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे. 2-3 दिन से हम लोग चुंसी का वेट कर रहे थे ना. आज देखो पहली चुंसी आज बाहर आ गया तो हम लोग जा रहे Pompe. गाड़ी मतलब हमारे नया गाड़ी में नया गाड़ी में ऐसे घूमने के लिए जा रहे हैं हम लोग. एक राउंड मार के आते हैं, थोड़ा घुमाते हैं सबको, फिर आएंगे उसी के लिए निकल रहे हैं. हम लोग बोला अम्मा को भी आने के लिए बोला लेकिन अम्मा बोला नहीं अच्छा अकेले है इसलिए बाद में आएंगे. अभी संतोष दा के चेहरे पे थोड़ा सा टेंशन भी दिख रहे हैं. कोई टेंशन वो छुपा रहे हैं क्योंकि चुंसी मतलब संतोष बोला इधर उधर घूमेंगे मतलब आसपास एरिया में घूमेंगे लेकिन चुंसी बोला वो बोरिंग है दूर जाना है मतलब दूर As in like to our old house or something. हाँ like Richmond Park में लेकिन एक बात मैं बोलूं आपको बोल रहे हैं अभी तक मेरे व्यूअर्स को आपका गाड़ी नहीं दिखाया. दिखाओ. आप दिखा दो. Come on. देखो टेंशन है इसलिए एक्साइटमेंट नहीं है. देखा Follow me. देखो इसको सबसे ज्यादा एक्साइटमेंट है. So today I'll be your Dora the Explorer and I will show you around. बता दो हम लोगों ने कौन सा गाड़ी खरीदा. हमने लिया है Lexus NX मॉडल है. हाँ और क्या बोलते हैं हाइब्रिड कार है. तो बहुत जनों ने पूछा था ना हाइब्रिड है या इलेक्ट्रिक है, आप लोग हाइब्रिड लेना था. हाइब्रिड कार लिया है. सो इट्स नॉट अ प्लग इन हाइब्रिड नेक्स्ट वाला जब लेंगे तब प्लग इन हाइब्रिड होगा. अभी जो है फिलहाल के लिए ये वाला लिया है. सो नॉर्मल हाइब्रिड कार. तो लेक्सस वैसे बोलते हैं कि काफी अच्छा है हाइब्रिड कार्स में. तो लेट्स गो आउट एंड सी. हम लोग जाने के पहले अम्मा को एक मूवी रख कर जा रहे हैं ताकि बोर नहीं होना है क्योंकि बात करने के लिए भी कोई नहीं है ना. तो मूवी देख लिया. ठीक है मैं पोइट रंगटाओ. देखो आप लोग भी देखो हमारा नया गाड़ी और इधर देखो क्या हो रहा है. ये क्या हो रहा है. ये क्या हो रहा है. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Give me some orange juice. എഴുന്നേക്കടാ. रेडी. Ready? अरे वाह. Yeah, you know it. There's a button here. Okay, ready to go full. Wait. I just stopped. ओके मैं अंदर घुस रहे. सही में. Amma, wait, go. Move. Wait. Before you start, look, Amma. Have this hand. You pull it. So this can be a seat as well, but you can put it as a hand and push this button. It's a hand. It's a cup. Did you know the seat Daddy goes Oli. back and it And lifts then- up also? And it's a Superb. seat. And then it can be a seat if you have हाँ it. ओके नाउ मूव. क्या अंगूर नहीं गिर नहीं. एक चीज आप लोगों को दिखाना था. आपने बोला था ना फ्रंट में वो प्रोजेक्शन. हाँ उसके लिए प्रोजेक्शन यहाँ दिखेगा. अभी ऑन नहीं किया मैंने. Wait, I can't see. I can't see it. Not detected. Wait, I want to see the project. I see it. Can't see it. It's P&O. It's P&O. It's P&O, right? कुछ zero. तो फ्रंट में है. संतोष आप लोगों को दिखाएंगे. That is so cool. You see? Yeah, it's P&O. P&O, whatever. And it says आपको दिख रहा होगा देखो PHP. 0 लिख रहा है ना. 0 माइल्स पर आवर का स्पीड है. अभी गाड़ी बंद है ना. Wait, what? I don't see. You have to be in this seat, No, sir. You have to be in where- this seat. No, but where are you looking कितना from? excited Where are है, you looking? Hey, Just here. because here. मुझे भी नहीं दिख रहा. Boy, I see it. It's in the corner. दिखा था नहीं दिख. किधर है. What is that? I see it. It's so cool. हाँ देखो देख रहे हैं आप लोग उधर 2 गोल. नहीं वो देखो ये 0 दिख रहा है ना. वाह. Yeah, it's only in that one area. Why? It tells me the speed of when I'm driving.
You have to look down, but here look. को इधर चार्ज करने के लिए भी है, ऐसे रख लिया तो फोन चार्ज हो जाएगा। अभी नहीं देखा है ना उस दिन। Chad, move your chair up. There's no space. No, that is okay. I'm just kidding. Now look, if you go like this and open. Yeah. हाँ वो तो बहुत सारा गाड़ी में है जुमसी। No, lighter. ओ लाइट, हाँ हाँ मिरर भी दिखेगा। Mirror close to the light also. ओह ओके ओके I'm going to get the chargers, okay? Don't go. ओके। Only get one. What is that? Eco mode and sports mode. Run mode on driving. Look at this here. Kandundo. That's eco mode. Now it's sports mode. At the rotation per minute lo ponna. And so this is good for when you are driving long highway. अभी So excited. तो Look, this also this. What if we वो तो सब गाड़ी में है खुशी। खुशी इतना मैं भूल Look, गया wait, ना। wait, wait. Should I show you this closing? ठीक है देखो। Huh? Acha, can I close it? What does that mean? I'll show you. Acha. I'll show. No. खुशी को है ना I सब show कुछ you. आप लोग को दिखाना है, इतना एक्साइटेड है। Look, ready? हाँ हाँ If I do this. हाँ Yeah. Look. किधर है? ओ इधर से है। It's a bit dark now. Is it good for sleeping? Yeah. man. So. Seriously? Yeah, I prefer it open. I mean, at night maybe closes. Yeah, that's what I'm talking about. Like, But for now, it's better open. Acha, what is this button? This is अच्छा definitely. का such a विंडो cool ओपन है car. इधर। ठीक है रेडी स्टडी स्टार्ट संतोष सर। Go to Apple Music. तो हमारा पहला Drive. ड्राइव तो शुरू हो रहा है। In UK. हाँ यूके में इतना टेंशन नहीं है क्योंकि संतोष को ऑलरेडी ड्राइविंग आता है, इंडिया में चलाते हैं ना, लेकिन इधर थोड़ा सा रूल फॉलो करना पड़ता है। हम लोग जा रहे हैं रिचमंड पार्क और अगर हो सकते तो हम लोग पहले श्रुति और मेरी एक और फ्रेंड था उनके घर जा सकते थे, लेकिन अभी घर का सिचुएशन ऐसा है ना पापा का, वो इसलिए हम लोग रिस्क नहीं ले रहे, नहीं जा रहे हैं रिचमंड पार्क। मतलब चुंगसी को और खुशी को उधर जाना है। Yeah. अम्मा भी साथ में आए तो अच्छा था है ना, हम अम्मा भी साथ में तो अच्छा था। But she didn't really want to come. हाँ अम्मा को आज बिल्कुल मूड नहीं था। What happens then when the bird is coming and hitting your car? देखो रिचमंड पार्क पहुंच गया। We're gonna go through Richmond Park, and I'm really excited. मतलब इधर से मैं वो करना इधर से आते थे, And this 2 is- मिनट का दूरी है इधर से। This is really exciting because we've always walked to Richmond Park, but now we're actually going in a car to Richmond Park. This is really cool. So. Very good. संतोष पूछ रहे उतरना है। No, but- देखो जलबासी में है ना स्लीपर पहन कर आया। So now we can't go out You go through like. unless Isabella Amma is plantation able to and then show it in front go of down everybody. and And नहीं अप्पा मम्मा को लेकर आएंगे ना। No, ഇപ്പം ഞങ്ങൾ പോകുമ്പോൾ हाँ ഞങ്ങൾ ഇപ്പോൾ if you go through this route, it will take us to the Isabella plantation. तो मस्त था। Yeah. तुलसी एक चीज सरप्राइज क्या है तुमको मालूम है? What? संतोष इस बार जो भी नया चीज खरीदा तो है ना उधर टच नहीं करना है, इधर टच नहीं करना है। मतलब एक फोन लैपटॉप कुछ भी कर लो, हम लोग को 1-2 महीने के लिए टच करने नहीं देते Yeah, हैं। but when it's a family object or thing, he won't അങ്ങനെ പറയാനില്ല. ഞങ്ങൾ വീട്ടിൽ വന്നപ്പോൾ ഞങ്ങൾ ഇതൊന്നും തുടരുത് പറഞ്ഞു. ये घर में आ गया तो ओ देखो इधर स्क्रैच है, इधर टच बोला है ना। You लेकिन said गाड़ी that. देखा ये लड़का है ना पापा का कुछ भी बुराई सुन नहीं सकते हैं। I mean, लेकिन नहीं आप भी बोलो ഇടയ്ക്ക് ഭയങ്കര आज है ना कुछ भी नहीं बोला है तो सबको एंजॉय करने दिया है। ഇത്രേ പതുക്കെ റിച്ച്മണ്ട് പാർക്ക് അതിന്റെ സ്പീഡ് ലിമിറ്റ് അനുസരിച്ച് अम्मा इधर खीर बना रहे क्योंकि अच्छा के लिए ना अम्मा देखो हंस रहे क्योंकि अच्छा के लिए कन्नी बनाया था। अच्छा का कन्नी है ये, थोड़ा बच गया था और कन्नी के साथ अच्छा को ये पुलिशेरी जिंजर का है ना वो दोनों दिया है, बाकी बच गया तो अम्मा बोल रहे उसी से खीर बना लेते हैं। और ये पिज़्ज़ा क्यों ऑर्डर किया? 2 खुशखबरी है, एक हमारा चुंगसी को पॉजिटिव आ गया, दूसरा है चुंगसी को मिला है छे नहीं नेगेटिव आ गया, सॉरी नेगेटिव आया, वो मेरा मुंह से है ना नेगेटिव आया। और दूसरा है उसको है ना किंगस्टन यूनिवर्सिटी से भी ऑफर लेटर आया था, परसों आया था, लेकिन उस समय वो रूम के अंदर ही था ना
3 यूनिवर्सिटी से आया है। हाँ, किंगस्टन ऐसे, यूनिवर्सिटी ऐसे, से हाँ, आया है फिल्मिंग के लिए, हाँ फिल्म का कोर्स, यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टमिनिस्टर से टेलीविजन का कोर्स, और एंग्लिया रस्किन कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से आया था, उसको फिलोसफी फिलोसफी के लिए। Okay, this is my team. So we are all really excited and happy for it. Okay, yes. अब but उसका मार्क्स I डिपेंड put a करता है कि three. कैसे वो फाइनल आएगा एग्जाम, और उसके बाद में कौन से चूज करेगा वो उसके ऊपर है। हाँ अंजू जी है जो कि उनको उसको थोड़ा बना करके रखा हुआ अभी तक। नहीं, मैंने मना नहीं किया। मैंने कब मना किया? मैंने मना नहीं किया। बना नहीं मतलब, लेकिन तुम्हारा वो आ गया, उसको इंटरेस्ट नहीं, अभी क्या करो, आज गाड़ी चलाने के बाद उसको थोड़ा इंटरेस्ट आ गया, मतलब नहीं तो वो पहले वो टेस्ट लेना है ना। हाँ, थियरी टेस्ट, उसके बाद सीखना है ड्राइविंग प्रॉपर्ली, हाँ, फिर उसको प्रैक्टिकल टेस्ट टेस्ट। लेने में थोड़ा लेसनेस हो रहा है। नहीं उसके लिए नहीं, वो फॉर्म भरना है, उसमें कुछ फोटो वोटो चाहिए, कल फोटो जाके लेके आएगा। क्या दवाई खा रहे हो तुम? सर दर्द का? नहीं, वो डॉक्टर ने दिया है ना, क्या बोलते हैं ये कौन सा है ये प्राइवेट हॉस्पिटल में दिखाया था, डॉक्टर ने दिया, बोला रात को सोने से पहले 2 घंटे पहले खा लेना। लियो 1 मिनट फिर से बोला उसके बीच में देखो इधर कार्यक्रम चल रहा है, इसलिए तुम्हारा आधा ही आया है। खीर खाने के बीच में रिकॉर्डिंग भी कर रहा है, इसलिए ना पिसा सब इसमें बच गया है। सिर्फ चुंगसी खुशी खाया, हम दोनों नहीं खाया, ज़्यादा नहीं खाया, क्योंकि अम्मा ने इतना मेहनत से नहीं, वो बहुत इजी और टेस्टी वाला खीर है। मस्त है। हाँ, अभी संतोष का ये दूसरा कटोरी है ये खीर। देखो ये अम्मा ने बनाया। हाँ, हम तो बोल रहे हैं पिसा खाने की ज़रूरत नहीं था, खीर ही काफ़ी था। देखो वो राइस में सबसे पहले जैगरी डाला, फिर उसके बाद कोकोनट, हाँ ग्रेटेड कोकोनट डाला, कैश्यू किशमिश फ्राई करके डाला, इलायची पाउडर डाला, लास्ट में घी डाला है। ये केरला में सबके घर में मैक्सिमम नहीं, जब भी राइस या कंजी बच जाते हैं ना, ये बनाते हैं। सही चीज है, ये बनाना चाहिए। मैं तो बोल रहा हूँ तुमने बनाया नहीं अभी तक इतने सालों में, क्योंकि हमारे घर में राइस बट ये बोल रहे हो कि तुम शादी के बाद इतने साल हो गए, 18 साल में तो अभी तक बचा नहीं है। 18-19 साल कितनी बार खिलाया, देखो ऐसा बचे हुए बचा हुआ ऐसा नहीं खिलाया, लेकिन फ्रेश खिलाया ना, कुछ देखो मतलब तुमको अभी बाकी है। हाँ मतलब हाँ, अम्मा जाने से पहले सीख लो जो भी है। अम्मा जाने के पहले बहुत कुछ चीज़ सीखना है। मैं आप लोग जो भी बोलो है ना, संतोष इमिडिएटली मान लेते हैं, इसलिए आप लोग एक चीज़ बोलना, गार्डन थोड़ा मतलब गार्डनिंग का कार्यक्रम शुरू कर लो प्लीज़। आप लोग बोल दिया तो ना, मतलब ऐसे बोलना है, संतोष प्लीज़ आपका गार्डन ठीक कर लो, गार्डनिंग शुरू कर लो। वो बोल दिया तो है ना, आप लोग बोले तो इमिडिएटली मान जाता है। तो आज मेरी एक फ्रेंड ने एक गार्डनर का फ़ोन नंबर दिया था, संतोष कॉल किया, वो लोग ट्यूसडे को फिर से कॉल करने के लिए बोला है ना, छुट्टी पर। हाँ छुट्टी पर है, अगर मिल गया तो नहीं तो दूसरा कांटेक्ट लेंगे, किसी और को कॉल कर। हाँ, बहुत सारे मतलब प्लान्स खरीद कर रखा है, लेकिन वही है मुझे पता ना नहीं हो रहा है। हाँ, मैं संतोष अम्मा एक मूवी देखा, बहुत अच्छा मूवी था, नाइट ड्राइव कर मलयालम मूवी है, बहुत अच्छा मूवी था। अभी सोने का तैयारी कर रहे हैं माँ। हाँ, As you can see, we're laying the mattress. हाँ, मैं और अम्मा इधर ही सो रहे हैं। I always come in the like. खुशी भी शायद मिडिल में हमारा सो जाएगी, और अम्मा पानी सब भर रहे हैं, मैं अम्मा का वेट कर रहे हैं। मेरा व्लॉग भी मैं इधर एंड करने जा रहे हैं। हमारा नया गाड़ी आप लोगों को पसंद आएगा, पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक करना और प्लीज सब्सक्राइब करना भूलना नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए। Also to congratulate Acha हाँ, congratulations देना। for getting the car. हाँ, तो ऑलरेडी सब लोगों ने कंग्रेचुलेशन बोला था। I know, but it to be extra. हाँ, But to be extra, guys. देखो संतोष भी आ गया, So guys, be extra. Make sure you definitely like. सब लोग नींद में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।